भाई गोवा में ऐसे ही सीन्स मिलते हैं, मास्ट पार्टी चल रही है, ऐसे ही नजारे देखने हैं तो फॉलो करो भाई लोग। अमेरिका क्या कहता था, क्या हो तुम, आज हम बोलते हैं तू क्या है बे। लोग सोचते हैं बंदर कुछ नहीं कर सकते, भाई जी वैगन ले आए हम भी। नेक्स्ट व्लॉग में राइड पे चलेंगे, फॉलो करो गाइस। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी। तो आपका व्लॉगर जग्गू भाई आज करेगा अदरक का टेस्ट। अभी हमने अदरक को खाया, बहुत ही बकवास टेस्ट है यार, पर फाइनली बंदर को अदरक का स्वाद मिल ही गया। घूमने जाओ तो आतंकवादी मार देते हैं, शादी करो तो बीवी मार देती है, और घर पे बैठो तो प्लेन गिर जाता है। करे तो करे क्या।